प्यासा कौवा। एक गर्म दिन एक कौवा बहुत प्यासा था। वो पानी की तलाश में इधर उधर उड़ता रहा, लेकिन उसे कहीं पानी न मिला। आखिरकार उसने एक दरख्त के नीचे एक घड़ा देखा। कौवा नीचे उतरा और घड़े के अंदर झांका। घड़े के निचले हिस्से में थोड़ा सा पानी था, लेकिन उसकी चोंच वहां तक नहीं पहुंच सकती थी। कौवा कुछ देर सोचता रहा और फिर उसे एक तरकीब सूझी। उसने एक एक करके छोटे पत्थर उठाए और घड़े में डालने लगा। आहिस्ता आहिस्ता पानी की सतह ऊपर आने लगी। जल्द ही पानी ऊपर आ गया। कौवा खुशी खुशी पानी पीने लगा और उड़ गया। अखलाकी सबक, जहाँ चाह वहाँ राह।